लो जी दोस्तों, ये तो गरम बहुत खाना तीखा है। खाता है। ओ भाई अरे ये साहब, जम पानी कैसे जम गया? जाता है, बर्फ हो जाता है। वीडियो भैया जल्दी बहुत ही पानी की मजेदार बोतल बनने देना। वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना अरे ये भी दोस्तों। जम इस गई। वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है। ओ भाई अरे साहब, पीछे बर्फ पीछे के भी बन जम जाते गया। हैं वाटर की पानी। गुल्लू जल्दी से पानी पिला। घर पे आता है अरे तो क्या गुल्लू उस हुआ पे जगिया? फेंकता है पानी, वो भी बर्फ बन जाता पानी है। पानी। वीडियो हाँ नल अच्छी से पी लगी हो लेता तो हूँ। लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों।